उत्तर प्रदेश के बहराइच में भेड़ियों का आतंक रुकने का नाम नहीं ले रहा। यहाँ भेड़िया बार बार हमला कर रहा है और किसी न किसी को अपना शिकार बना रहा है। ताजा मामला बुधवार रात का है। थाना खैरी घाट इलाके के कोरियनपुरवा के टेपरा गांव में एक 50 वर्षीय बुजुर्ग महिला पर भेड़िए ने हमला किया है। महिला अपने घर में सो रही थी, तभी महिला पर आदमखोर भेड़िए ने हमला किया। हालांकि तुरंत आसपास के लोग मौके पर पहुंच गए, जिसके बाद भेड़िया भाग निकला। घायल महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। महिला के दामाद ने इस पूरे मामले को लेकर जानकारी दी है। घटना वही 10 बजे जो है सो रहे थे, दरवाज़ा खोल दिया, न किसी लड़के बच्चे बाहर आए गए, वो कहीं छिपा था, ये सो रहे थे, बहन का आया गला पकड़ लिया। और जब गला पकड़ा तो ये कुछ आवाज़ निकली मुँह से, तो घर के लोग जान पे तो सब दौड़े कि क्यों चिल्ला रही हैं। दौड़े, जब देखा तब वो लोग चिल्लाने लगे, तो अगल बगल के लोग इकट्ठा हुए, तो जो है जब ज़्यादा आदमी हो इनको छोड़ के वो भाग गया, गन्ना के खेत में घुस गया। मैंने देखा, हम लोग वहाँ मौके, हम तो नहीं थे, हमारा घर 3 किलोमीटर दूरी पे है। जब हमारे पास फ़ोन गया, इनका लड़का भी नहीं है, बाहर है। तो आप इनको अस्पताल ले गए? हाँ। पहले किसी और अस्पताल ले गए थे क्या? हैं? पहले कहीं और अस्पताल में ले गए? हाँ, पहले महसी आए, महसी में जो है भर्ती किया, तो वो लोग खुद इलाज पानी किया, इसके बाद रेफर कर दिया बहराइच जिला पे। वहीं इस घटना के बाद पीड़िता के घर आसपास रहने वाले ग्रामीणों का जमावड़ा लग गया है। उन्होंने घटना के बारे में क्या कुछ बताया, सुनिए। साहब 10 साढ़े 10 के टाइम रही हुई, घड़ी तो रहा नहीं। क्या शोर हो रहा, तो कुछ बताइए, कैसे हुआ, कब आया, कहाँ से? वो आवाज़ साहब ना जान पाए, जब पकड़ी से उनका चिल्लानी, जब गाड़ी पकड़ी तो ना बोल पाए, तो जब ढकेली है उसका छूट है, तब गिलगिलानी, तब हम उठन दौड़न, तब देखें तो खून चले धारा। अच्छा। और हम और को देखे नहीं पर वह खून देखा, तो वह कहा 5-6 वो बांधे ला जन। तो आप चिल्लाए, वो भाग गया कि और भी लोग आए तब वो भागा? नहीं, वो निकल गया, जब दौड़े चले चिल्लान सब ये से बोले लागे अपने जैसे सब चिल्लान, तो जहाँ दौड़े तुरंत है। अच्छा। तो क्या आप लोग सो गए, तो सो रहे थे? नहीं साहब, सो ही गया रहा। सो गए? झूठ। अंदर नहीं सो रहे हो? अंदर ने कहा नहीं, जुड़ाई ली तो अंदर जाई हुआ, 10 बजे के टाइम है वही, और वह में हम तो आँखें लाग गए। 10 साढ़े 10 बजे के टाइम रहा, और जो उन्हें तो पानी बरसत रहा, और आई गए, तब यहाँ जब जान पावा है, तब सब लोग आए हैं, तले निकल गए हुआ। और आवत तो रोज है, हर आदमी के मोहरे महा हुआ आवत है, लेकिन जगते ही रही थे साहब। कैसा दिखता है? वाह, दिखता है? हाँ। वो अति बड़ी के है, अति बड़ी के आगे के गर्दन मोट है, मुंह डबल है, और पाछे के ओछ है, और लंबी पूंछ है। अच्छा। हाँ, डराहरी परी है आगे। तो आप लोग रात भर जगा करते? हाँ, रात भर जागी थे साहब, तनी का चूक गए थे मैं, तो घटना हो गए, और रोज आवत है। वन विभाग की टीम नहीं आती है? हाँ, नहीं आती। वन विभाग की टीम आती है? हाँ हाँ, नहीं आवत है, कोई नहीं आवत है साहब।